السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة وإنه ليدنو، ثم يباهي بهم الملائكة فيقول: ما أراد هؤلاء. رواه مسلم. وعن عمرو بن شعيب عن جد عن أبيه عن جده رضي الله عنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. رواه الترمذي وحسنه الألباني، رحم الله الجميع. قال الله تعالى: وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج بها، وقال: هذا يوم الحج الأكبر. رواه الإمام البخاري رحمه الله تعالى. تمام تعريف هر قسم کی بڑائی اور کبریائی، ہر قسم کا شکر اس ایک اللہ رب العالمین کے لیے ہے جو اللہ تعالی خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، وہی معبود حقیقی ہے، اس کے سوا کوئی چیز عبادت کے لائق نہیں ہے، وہ سب سے بڑا ہے، اس سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے، وہ سب سے عظیم ہے، اس سے بڑھ کر کسی کی ذات عظمت والی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی کا جس قدر ہم شکر ادا کریں اس کی بے انتہا نعمتوں پر وہ کم ہے، اور ان نعمتوں میں ایک عظیم نعمت یہ ہے کہ اللہ تعالی نے ان 10 مبارک دن ہمیں عطا کیے، اس اللہ تعالی نے ہم سب کو اس کی توفیق دی کہ ہم ان 10 دنوں میں نیک عمل کریں، جن 10 دنوں کی اس نے قسم کھائی ہے. امام الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا، جس دین میں عرفہ کا دن ہے، جس دین میں حج ہے، جس دین میں قربانی ہے، جس دین میں غیر حاجی کے لیے 9 ذوالحجہ روزہ بھی ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد والصلاة کے بعد آج 6 ذوالحجہ 1442 ہجری
मुताबिक 16 जुलाई 2021 ईस्वी खुतबे जुमा का उर्दू में आपकी खिदमत में खुलासा पेश किया जा रहा है। जिस मौजू पर खुतबा हुआ है वो है दो अजीम दिन, दो बड़े और अजीम दिन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फ़ज़्ल व करम से हम सबको ये मुबारक, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदे वाले दिन जिनको अशरे ज़िलहिज्जा कहा जाता है, 10 दिन ज़िलहिज्जा की वो हमको मिल गए और उनमें से अक्सर हिस्सा तो ख़त्म हो चुका है। जैसा कि अभी आपने सुना कि आज 6 तारीख है, इसका मतलब ये 5 दिन ख़त्म हो गए और आज 6ठा दिन है और उसके बाद और 4 दिन रह जाएंगे। ये कौन से दिन? ये वही दिन है 10, जिन 10 दिनों की अल्लाह पाक ने कुरान पाक में कसम खाई है, वल फजर वलयाल अशर, कसम है फजर की और कसम है 10 रातों की, मुराद 10 ज़िलहिज्जा है। और ये वही 10 दिन है जिनके मुतालिक पिछले जुमा आपने सुना हदीस शरीफ, जिसमें प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात बयान फरमाई कि इन 10 दिनों का नेक अमल ख्वाब रोज़ा हो, तिलावत हो, जिक्र हो, तकबीर हो, खिदमत हो, सिला रहमी हो, दुआएं हो, तौबा इस्तिग़फ़ार हो, सदका खैरात, कोई भी अमल नेक सालेह इन 10 दिनों का अल्लाह ताला के नज़दीक साल भर के दिनों के अमल से ज़्यादा प्यारा, ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा महबूब, ज़्यादा अफजल है। यहाँ तक कि अल्लाह के रास्ते में जिहाद से भी ज़्यादा इन 10 दिनों का नेक अमल है। तो वो दिन अभी चल रहे हैं, मालूम होना चाहिए आगे जो 4 दिन आने वाले हैं उनमें 2 अजीम दिन आने वाले हैं, बहुत बड़े दिन जिनकी बड़ी फजीलत, बड़ी अहमियत किताब व सुन्नत में बयान की गई है। एक अरफा का दिन, जिसको यौम अरफा कहा जाता है, 9 ज़िलहिज्जा, 9 तारीख ज़िलहिज्जा, जो कि 6, 7, 8, 9 कौन सा दिन आ रहा है, पीर का दिन जो आ रहा है, 9 ज़िलहिज्जा अरफा का दिन, बहुत अजीम दिन, बहुत बड़ा दिन। उसके बाद दूसरा बड़ा दिन यौम नहर, मंगल, 10 ज़िलहिज्जा, जिसको ईद का दिन कहते हैं। ये 2 बड़े अजीम दिन हैं, बड़ी अजमत है। ये अजीम क्यों? क्योंकि अल्लाह अजीम ने इनको अजीम बनाया। ये क्यों बड़े, इनमें क्यों ज्यादा फायदा? क्योंकि अल्लाह ने इन 2 दिनों को बड़ा बनाया है और अल्लाह तबारक व तआला जिसको बड़ा बना दे वो बड़ा, जिसको छोटा कर दे वो छोटा, उसी के हाथ में सब कुछ है, जो उसने चाहा वो हुआ, जो उसने ना चाहा वो नहीं हुआ। यौम अरफा बहुत बड़ा दिन है। ये वो दिन है जिस दिन दीन मुकम्मल हुआ, इस्लाम, दीन हमारा क्या है? इस्लाम। और ये हमारा नहीं, हर इंसान का दिन है, हम मानते हैं दूसरे नहीं मानते, ये दीन हर इंसान का दिन है, क्योंकि ये अल्लाह का दिन है, यही सच्चा धर्म है, यही सच्चा दीन है। अल्लाह ने फरमाया इन्नद्दीन इंदल्लाही अल इस्लाम, दीन तो यकीनन नो डाउट अल्लाह के पास इस्लाम ही है, मतलब अल्लाह के पास इस्लाम दीन है, तो हमारे पास भी इस्लामी दीन होना चाहिए। लेकिन अगर हम किसी और चीज को दीन समझें इस्लाम के सिवा, वो अल्लाह के पास दीन नहीं है। हम उसको अगरचे दीन समझ लें और जितना चाहे उसको समझ कर अमल करते रहें, कोई जर्रा बराबर फायदा नहीं होगा। अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए, अल्लाह के इस दीन को हम मानने वाले, इस इस्लाम को मानने वाले, इस इस्लाम की तरफ हमारी निस्बत है। और इंशाल्लाह कब्र में जब हम जाएंगे, जब फरिश्ते आकर हमसे पूछेंगे मा दीनुका, तुम्हारा दीन क्या है, तो हम जवाब देंगे दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम, इंशाअल्लाह बिस्मिल्लाह। तो ये इस्लाम मुकम्मल हुआ अरफा के दिन, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किया, जिसको हज्जतुल वदा कहते हैं, और अरफा के दिन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये आखिरी आयत का नुज़ूल हुआ, जिस आयत में अल्लाह ने फरमाया अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुम अल इस्लाम दीना। तर्जमा, आज मैंने तुम्हारे दीन को तुम्हारे लिए कंप्लीट मुकम्मल कर दिया और अपनी नेमत मैंने तुम पर पूरी उतार दी और इस्लाम को मैंने दीन मान लिया और दीन मानकर मैं खुश हो गया। तो ये अजीम आयत करीमा इसी दिन उतरी है, अरफात के दिन। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब इस दिन के बारे में सवाल किया गया
तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दीन के बारे में बड़ी अवीम बातें, बड़े फायदे वाले बातें बताई हैं। उनमें से एक दो हदीसें आपकी खिदमत में पेश करूं। सही मुस्लिम की रवायत, उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि यकीनन हमारे नबी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला अगर किसी दिन अपने बंदे को सबसे ज्यादा, किसी दिन अल्लाह ताला अपने बंदों को सबसे ज्यादा दोजख की आग से आजाद करता है तो वो सबसे ज्यादा अरफात का दिन है। अरफात के दिन से बढ़कर अल्लाह अज़्ज़ा वजल किसी दिन अपने बंदों को, ये बात भी इसी हदीस में कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इस दिन अल्लाह तबारक व तआला बंदों के करीब आता है। अरफात के दिन, अरफात के दिन अल्लाह ताला बंदों के करीब आता है और फरिश्तों के सामने अपने बंदों पर फख्र करता है और कहता है मा अरादा हाउलाई, ये लोग क्या चाहते हैं, ये मेरे बंदे, ये हुज्जाज, ये क्या चाहते हैं। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने रिवायत किया है। मतलब इसका जो बंदे चाहते हैं वो अल्लाह ताला उनको देगा और उन पर उनका फख्र फरिश्तों के सामने अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है। इसी तरीके से एक और एक तिर्मिजी की हसन सनद की रिवायत है, बारकल्लाहु फीक, अमर बिन शुएब अपने वालिद, वो अपने अमर बिन शुएब अपने वालिद और वो उनके वालिद से रिवायत करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनिए हदीस शरीफ, खैरु दुआ दुआ यौम अरफा, सबसे बेहतरीन दुआ, सबसे अच्छी दुआ अरफात के दिन की दुआ है, सबसे अच्छी दुआ अरफात के दिन की दुआ है और सबसे अच्छी दुआ वो है जो मैंने और मुझसे पहले पैगंबरों ने की है। क्या है वो? لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير। इसका तर्जुमा, इसमें तौहीद है, दुनिया की सबसे अजीम दुआ यही है और इस दुआ में तौहीद है। तो तौहीद कितनी अजीम चीज है उसको समझिया, इसमें तौहीद है। तर्जुमा सुनिए दुआ का, لا اله الا الله, इसको अरफात के दिन की दुआ कहते हैं। हज याद करते हैं, इसको याद करना चाहिए जो हज पर जा रहे हैं, क्योंकि अरफात के दिन सबसे ज्यादा दुआ ये पढ़नी है। कौन सी दुआ? لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير। क्या माना है इस दुआ का? لا اله الا الله, अल्लाह के सिवा हकीकत में कोई इबादत के लायक नहीं है। हकीकत लगाना जरूरी है क्योंकि इबादत के लायक लोग दूसरों को भी समझते हैं, लेकिन لا اله الا الله का मतलब अल्लाह के सिवा हकीकत में कोई इबादत के लायक नहीं है। لا شريك وحده, वह अकेला है, لا شريك له, उसका कोई शरीक नहीं है, له الملك, उसी के लिए बादशाहत है, وله الحمد, तमाम तारीफ उसी के लिए है, وهو على كل شيء قدير, और वो हर चीज पर कुदरत रखता है। अल्लाह के सिवा हकीकत में कोई माबूद नहीं है, वो अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं है, बादशाहत उसी की, तारीफ उसी के लिए, और वो हर चीज पर कुदरत रखता है। अल्लाह की बड़ाई बयान हो रही है, अल्लाह की तौहीद बयान हो रही है पूरी दुआ में, और ये दुआ तमाम पैगंबरों ने अरफात में सबसे ज्यादा कही है और सबसे बेहतरीन दुआ है, जिस अरफात के मैदान में हज्जाज इकराम को चाहिए कि वो कसरत से पढ़े। तो इस हदीस से जहां इस दुआ की फजीलत हमें मालूम होती है, वहीं अरफात के दिन की फजीलत हमें मालूम होती है। कितना बड़ा दिन है। हदीसों में आया नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया उस दिन अल्लाह ताला जो अपने बंदों को बख्शता है और रहमतों का जो नुज़ूल होता है उस दिन, उसको देखकर शैतान इबलीस सबसे ज्यादा रुस्वा खार होता है, क्योंकि अल्लाह की रहमतों का इतना ज्यादा नुज़ूल होता है। तो ये बहुत बड़ा दिन है, जो हज्जाज इकराम के लिए भी बड़ा है, गैर हाजियों के लिए भी बड़ा है। हज्जाज क्या करेंगे? अरफात में ठहरेंगे, और ये इतना बड़ा दिन है कि अरफात को ना कोई ना जाए और कोई वकूफ ना करे उसका हज ही नहीं होता है, जैसा कि आप जानते हैं या सुना होगा, जो कि सही सुना होगा। और हर चीज सुनी भी सही नहीं होती है, हर चीज सुनी भी सही नहीं होती है। अगर किताब सुन्नत से साबित है तो वो सही, किताब सुन्नत के खिलाफ है तो उसे। तो अरफात का वकूफ ये हज के अरकान में बहुत बड़ा रुकन है। अल हज अरफा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हज अरफात में ठहरना है, जो ना ठहरे उसका हज ही नहीं होगा। तो इससे भी हमें अरफात की फजीलत मालूम होती है या उसकी अहमियत मालूम होती है। गैर हाजी के लिए जो हज नहीं कर रहे हैं उनका क्या है मामला? उस दिन रोजा रखते हैं। किस दिन? जब फोन करके पता करें कि आप अरफात पहुंच गए उस दिन? नहीं, नौ दिल हज, यही राशा कौल है, यही सही है,
محققین علماء نے اسی بات کو بیان، 9 تاریخ جب آئے گی آپ کے پاس، آپ دنیا میں کہیں بھی رہیں، آپ کو حجوں کو کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے، پتا کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ سعودیہ میں عرفات کا دن کب ہو رہا ہے، آپ 9 ذی الحجہ کے دن، چونکہ وہ عرفات کا دن پڑتا ہے، تو آپ جہاں بھی ہوں، کیونکہ دن رات الگ الگ ہے نا، یہاں دن اب عرفات میں، یہاں حاجی عرفات کون سا آ رہا دن، پیر، پیر کے دن جائیں گے، پوری دنیا میں مسلمان جائیں گے، اب عرفات میں کب جائیں گے، پیر کے دن جائیں گے نا صبح، پیر کے دن صبح حاجی عرفات میں جائیں گے، دنیا میں جتنی کنٹریز ہیں کونے کونے میں مسلمان رہتے ہیں، وہاں سب دن ہی ہوتا ہے جب یہاں دن ہوتا ہے، یو ایس یو کے وغیرہ، یہاں صبح تو وہاں بھی صبح ہے، یہاں عرفات میں یہ لوگ پہنچے تو وہی دن ہے یا رات ہے، وہاں پر رات ہے، تو وہ دن اس دن رات میں روزہ رکھیں گے، وہ لوگ رات بھائی ہم تو پہنچ گئے نا صبح، رات میں روزہ رکھیں گے، مسئلے کو سمجھنے کی کوشش کیجیے، 9 تاریخ 9 ذی الحجہ کو غیر حاجی روزہ رکھیں گے، اور اس کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں موجود ہے، ابو قتادہ رضی اللہ عنہ جس سے عرفات کے دن کی فضیلت بھی ہمیں معلوم ہوتی ہے، اور چونکہ وہ 9 ذی الحجہ کا دن ہے تو علماء کے فتوے موجود ہیں محققین کے، وہ 9 ذی الحجہ کو جو ہے روزہ رکھیں گے، ابو قتادہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرفات کے دن کے روزے کے متعلق سوال کیا گیا، یہ روزہ غیر حاجی کے لیے، حاجی روزہ نہیں رکھے گا، یہ وہ تو وہاں رہے گا دعاؤں میں مشغول رہے گا، وہ دعاؤں میں مصروف رہے گا، غیر حاجی جو دنیا میں رہتے ہیں مسلمان وہ کیا کریں گے، 9 ذی الحجہ کے دن وہ روزہ رکھیں، اور اس روزے کے متعلق اللہ کے نبی سے سوال کیا گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے اللہ سے امید ہے کہ اللہ پچھلے 1 سال اور اگلے 1 سال کے گناہ، 2 سال کے گناہوں کو اللہ معاف کرے، سبحان اللہ، یہ اس دن کے روزے کی بھی فضیلت موجود ہے، اسی طریقے سے معلوم ہونا چاہیے ان دنوں میں خواہ وہ 9 تاریخ ہو یا اس کے علاوہ ایام ہو، ان دنوں میں تکبیرات کہنے کی تعلیم تاکید آئی ہے، صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین کا عمل بھی آیا ہے، تکبیرات کہنے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کی بڑائی بیان کرنا، ایک تو عام طور پر اللہ اکبر کہیں، عام صیغا، عام طور پر اللہ کی بڑائی بیان کریں 10 دنوں میں، اس کے علاوہ خاص قسم کا ایک صیغا ہے، مطلب ایک خاص قسم کی تکبیر ہے، وہ بھی سلف صالحین سے ثابت ہے، اور وہ یہ ہے جو بارہ آپ سنتے ہیں یا جانتے ہیں، اور بعض دکانوں میں جیسے کہ سننے میں آیا کہ انہوں نے ریکارڈنگ بھی رکھ دی ہے، وہ جو ہے تکبیرات وہاں پر چل رہی ہیں، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد، جس کا مطلب اللہ سب سے بڑا، اللہ سب سے بڑا، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اور تمام تعریف اللہ ہی کے لیے، اس کے علاوہ دوسرا بڑا دن، دوسرا عظیم دن وہ ہے یوم العید، جس کو یوم النحر بھی کہتے ہیں، قربانیوں کا دن، جس کو عید کا دن کہتے ہیں، جس کو عید کا دن کہتے ہیں، اللہ اکبر، اللہ رب العالمین نے جن 10 دنوں کی قسم کھائی ہے پہلی ذی الحجہ سے لے کر 10 ذی الحجہ تک، ان میں آخری دن 10 ذی الحجہ یہی ہے جس کو عید کا دن کہتے ہیں، جس دن میں اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے اور ایک عظیم اسلام کا کام ہوتا ہے اس دن، عظیم شعیرہ اسلام کا ہوتا ہے اس دن، اور وہ ہے قربانیاں، جانوروں کی قربانیاں ہوتی ہیں، حجاج مکہ مینا میں دیتے ہیں، اور غیر حاجی وہ حجاج وہ جو تمتع یا قران کر رہے ہیں وہ وہاں قربانیاں دیتے ہیں، اور جو غیر حاجی ہے وہ اپنے اپنے علاقوں میں اپنی اپنی جگہ اللہ کے نام پر جانوروں کی قربانیاں دیتے ہیں، جس کو اضحیہ کہتے ہیں، اور یہی اضحیہ وہ قربانی ہے عید کی، جس کی نیت اگر انسان کو پہلے سے تھی تو پہلی ذی الحجہ سے لے کر 10 تاریخ تک وہ ناخن بال، جب تک کہ 10 تاریخ کو اپنے علاقے میں وہ جانور کو ذبح نہ کرے، عید کی قربانی جب تک نہ کرے وہ بال ناخن نہیں نکالے گا، یہ حکم حاجیوں کے لیے نہیں، یہ حاجیوں کے لیے نہیں ہے، غیر حاجی کے لیے ہے جو عید کی قربانی دیتے ہیں، اور یہ بہت بڑا دن، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جس کو اللہ پاک نے قرآن میں اس دن کو حج اکبر کہا، اس دن کو اللہ تعالیٰ نے حج اکبر کہا ہے، ارشاد باری ہے وَأَذَانٌ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ إِلَى النَّاسِ يَوْمِ الْحَجِّ الْأَكْبَرِ أَنَّ اللَّهَ بَرِيءٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ وَرَسُولِهِ، اعلان ہے اللہ کی جانب سے اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے تمام انسانوں کے لیے یہ اعلان کیا جا رہا ہے، بڑے حج کے دن، حج اکبر کے دن کیا اعلان، کہ اللہ اور اس کے رسول مشرکوں سے بری ہیں، اللہ اور اس کے رسول
मुशरिकों से बरी हैं, यानी मतलब अल्लाह बरी है, अल्लाह की जात शिर्क से बरी है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन से बरी है। और यही वो दिन है जिस दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज किया था हज्जतुल वदा, तो उस दिन जो है 10 तारीख जुमा के दिन आई थी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हज किया तो 10 ज़िलहिज्जा कब पड़ी थी, जुमा का दिन आ गया था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमरात के पास खड़े होकर ये बात बयान फरमाई जिसे कि सही बुखारी के अल्फाज हैं, हादा यौमुल हज्जिल अकबर, ये हज अकबर है, ये हज अकबर है, ये बड़ा अजीम दिन है जिस दिन दो बड़े बड़े पैगंबर, दोनों खलीलुल्लाह हैं, एक खलीलुल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम, दूसरे खलीलुल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन दोनों की सुन्नत पर मुसलमान अमल करते हुए कुर्बानियों को देते हैं, अपने जानवरों की कुर्बानी देते हैं, जो बहुत फजीलत वाला अमल, जिसकी बड़ी फजीलत, बड़ा बड़ी अहमियत, बड़े फायदे किताब सुन्नत में बयान किए गए हैं। लिहाजा जो लोग इसकी इस्तेदात रखते हैं जानवरों की कुर्बानी देने की, चाहे वो एक बकरा एक साल का, नाक कटा ना हो, दुम कटा ना हो, लंगड़ा ना हो, मरीज ना हो, ऐसा मर्ज जो जाहिर हो, ऐबदार ना हो, ऐसा ऐब जो जाहिर हो और एक साल से ज्यादा हो, तो ऐसी सूरत में वो एक बकरा कुर्बानी देनी चाहिए। और ये एक बकरा हर साल मसला बार बार पूछते हैं लोग और बार बार कंफ्यूज भी होते हैं बहुत सारे लोग, हदीसों से ये बात साबित है, सहाबा का अमल भी रहा है रजी अल्लाह अन्हु, एक बकरा एक फैमिली की तरफ से काफी होगा। अब्दुल्ला, अब्दुल्ला की बीवी, अब्दुल्ला के 5 बच्चे, इनकी तरफ से अगर अब्दुल्ला ने एक बकरा जानवर कुर्बान कर दिया तो पूरी फैमिली की तरफ से काफी। इसके अलावा अगर अब्दुल्ला को अल्लाह ने इस्तेदात दी है, वो जो है 4-5 बकरे कुर्बानी में देना चाहता है, बिल्कुल दे सकता है, कोई हर्ज नहीं। बात काफी की हो रही है, काफी एक है, लेकिन आप 10 बकरे देना चाहें, 25 बकरे देना चाहें कुर्बानी में, आपकी मर्जी, अल्लाह ने आपको नवाजा है, आप दीजिए, कोई हर्ज नहीं, आपकी मर्जी है। इसी तरीके से जहां तक गाय और ऊंट का ताल्लुक है, उसमें 7 फैमिली शरीक हो सकते हैं एक गाय में, ये मसला जानते हैं आप। और इसके जो अय्याम हैं, इसके मसाइल अपनी जगह हैं, सबसे अफजल तो पहले दिन है, ना दें तो दूसरा दिन, फिर तीसरा दिन, अय्याम तशरीक जो है वो खाने पीने के और दवा करने के दिन है, उसमें जो है कुर्बानी देनी चाहिए। इसके बाद दूसरे खुतबे में अरफात ही के मुताबिक एक बड़ी अहम बात बयान की गई, इस अरफात पर गौर कीजिए, अरफात के दिन पर गौर कीजिए। सिर्फ एक अरफात के दिन पर अगर दुनिया गौर कर ले तो दुनिया कलमा पढ़ लेगी, इस्लाम जाहिर होता है। एक बहुत बड़ा इज्तिमा मुसलमानों का, इज्तिमा बहुत होते हैं, बिदत पर भी इज्तिमा होते हैं, शिर्क पर भी इज्तिमा होते हैं, ये तौहीद का इज्तिमा है, ये तौहीद का इज्तिमा। क्यों? सारे लोग, ज़बानें अलग, ये इस्लाम के सच्चे मजहब होने की दलील है, सारे लोग, और अल्लाह की अजमत देखिए, इस दिन पर गौर कीजिए, सारे लोग, अमीर गरीब, बड़ा छोटा, खानदान अलग, जिंस अलग, मर्द औरतें, बोलियां अलग, कोई अरबी वाला, कोई अंग्रेजी बोलने वाला, कोई हिंदी बोलने वाला, कोई कुछ और जबान बोलने वाला, सारी बोलियां अलग, चेहरे अलग, उनके इलाके अलग, सारे लोग एक मैदान में जमा हो जाते हैं, पूरे लोग एक अल्लाह को पुकारते हैं, अल्लाह रब वाहिद की दुआएं होती हैं, क्योंकि ये उम्मत एक उम्मत है, किसी अरबी को किसी अजमी पर फजीलत नहीं है, किसी अजमी को किसी अरबी पर फजीलत नहीं है, ना गोरा काले से अच्छा है, ना काला गोरे से अच्छा है, ना मालदार गरीब से अच्छा है, ना गरीब मालदार से अच्छा है, और ना कोई खानदान जिसका खानदान बड़ा हो वो अच्छा है उस खानदान से जिसका खानदान छोटा है, नहीं, पैमाना एक ही है और वो है तक्वा, अल्लाह का डर, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तो मैं सबसे अफजल वो है जो सबसे ज्यादा अल्लाह ताला से डरता है। और अल्लाह के अल्लाह ताला बयान फरमाता है, इन हाज़िही उम्मतुकुम उम्मतुन वाहिदा, ये एक उम्मत है तुम्हारी, पूरी उम्मत एक उम्मत है, व अना रब्बुकुम, और मैं तुम्हारा अकेला रब हूं, फअबुदून, मेरी अकेले की इबादत करो। अरफात में ये चीज खुलकर सामने आती है,
खैरुल्लाह को नहीं पुकारा जाता है, वहां कोई मजार दरगाहों पर सजदे नहीं होते हैं। सारे लोग एक अल्लाह से मांगते हैं, एक अल्लाह के सामने झोलियां, हाजतें अलग अलग हैं सबकी, मुरादें सबकी अलग अलग, मांग अलग अलग है, सवालात अलग अलग हैं, जरूरतें मुख्तलिफ हैं, हाजतें डिफरेंट हैं, लेकिन सब एक और सब अपनी अपनी जबान में पुकार रहे हैं वो रब, वो अल्लाह अज़्ज़ व जल अर्श पर मुस्तवी सबकी दुआ सुनता है, सबको देता है। किसी को औलाद चाहिए, किसी को बीवी चाहिए, किसी को शौहर चाहिए, किसी को शिफा चाहिए, किसी सबको रहमत चाहिए, सबको जन्नत चाहिए, किसी को बेटा चाहिए, किसी को बेटी चाहिए, किसी को मगफिरत चाहिए, किसी को कुछ चाहिए, किसी को कुछ चाहिए, सबको चाहिए। अलग अलग चाहते, अलग अलग मुरादें, अलग अलग दुआएं हैं और सबकी सुनता है वो अल्लाह ताला। मैं बहुत साल से चाहे हज टर्मिनल जाए, एयरपोर्ट पर हम बोलते थे, पहले हाजी आते थे, यहां भी हमने बोला, एक सवाल मैं करूंगा, आप अपने पास उसका जवाब रखिए, मुझे पता है जवाब, आप जानते हैं जवाब। जो अल्लाह ताला अरफात के मैदान में सबकी सुनता है, कोई वास्ता नहीं, कोई वसीला नहीं, खेमे में चुपके से कोने में से खड़े कोने में खड़े होकर मांग रहा है अल्लाह मुझे बख्श दे, अल्लाह मुझ पर रहम फरमा, अल्लाह मेरी शादी करा दे, वहां कोने में एक लड़की वो अल्लाह से दुआ करे, कोई शिफा मांग रहा है, कोई चुपके से खड़े होकर दुआएं और दुआएं। बाजू एक आदमी खड़ा हुआ है उसका, वो भी खड़े होकर सोशल डिस्टेंस के साथ था इस साल, तो खड़े होकर वो भी दुआ कर रहा है, ये भी दुआ कर रहा है, उसको नहीं पता इसकी दुआ क्या है, उसको नहीं पता उसकी दुआ क्या है, उसको सब पता है, वो जिसको सब पता है वो सुनता है देता है। क्या वो अरफात के बाद मैं अपने इलाके में जाऊंगा, अपने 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 शहर में जाऊंगा तो अल्लाह से मांगूंगा तो अल्लाह नहीं सुनेगा? मैं अपने कमरे में बैठकर रात में तहज्जुद में उठकर अल्लाह से दुआ करूं, अल्लाह नहीं सुनेगा? उसको वास्ते चाहिए, उसको वसीले चाहिए, कहीं जाना पड़ेगा, ट्रेन की टिकट कटानी पड़ेगी, बस की टिकट लेनी पड़ेगी, गाड़ी स्टार्ट करके जाना पड़ेगा किसी जगह पर कि जाए उनके फलां जगह के, जहाँ वहां जाएंगे तो अल्लाह जल्दी सुनता है उनका वास्ता, उनका जो रब अरफात में सुनता है वो रब हर जगह सुनता है। जिस रब जो रब को वास्ते की जरूरत नहीं, अल्लाह ताला हर आवाज को सुनने वाला, हर दुआ को जानने वाला, हर नियत से वाकिफ, सबकी दुआएं सुनता है, उसका वादा है मुझसे मांगो मैं तुम्हारी दुआ को सुनूंगा। बहुत अजीम दिन है और ये दिन उस दिन की याद दिलाता है, कयामत का दिन जो बड़ा अजीम होगा, जिस दिन अपना अपना अपने अपने अमाल का हिसाब देने के लिए हम सब अल्लाह के यहाँ खड़े होंगे। अल्लाह ताला बयान फरमाता है यौम यकूमु अन्नासु लिरब्बिल आलमीन, एक वो दिन आएगा जिस दिन सारी इंसानियत रब्बुल आलमीन के लिए खड़ी हो जाएगी और अल्लाह आएगा और सबका हिसाब लेगा। वो बड़ी बड़ा अजीम दिन जो है आने वाला है, अरफात का दिन उस दिन की याद दिलाता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आखिरी में बयान फरमाई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लुकुम बनू आदम, तुम सब आदम की औलाद, तुम सब आदम के बच्चे हो और आदम मिट्टी से हैं। किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फजीलत नहीं, किसी अजमी अजमी समझते नॉन अरब, किसी नॉन अरबी को किसी अरबी पर कोई फजीलत नहीं है, न किसी काले को किसी लाल पर फजीलत है और न किसी गोरे को किसी काले पर फजीलत है सिवाय तक्वा के। इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अत्काकुम, तुम्हें सबसे अच्छा वही है जो सबसे ज्यादा अल्लाह ताला से डरता है। लिहाजा ये यकतानियत यकसुइयत है, ये इस्लाम है, ये अल्लाह का दीन है। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला जिसको तूने अजमत दी उसकी अजमत को हम सबको समझने की तौफीक अता फरमा। अल्लाह ताला अरफात के दिन हज्जाज इकराम जो जाएंगे वहां पहुंचेंगे, उससे दुआ है कि उन्हें तू तौफीक दे कि वो तुझसे मांगे। क्योंकि एक बात मैं बताऊं, अरफात में है, एहराम में है, मांगने का वक्त भी है, मांगता नहीं, कुछ लोग नहीं मांगते उस दिन। आप बोलेंगे ऐसे कैसे भाई, क्यों नहीं मांगते? तौफीक क्या करते हैं फिर, खाते हैं, पीते हैं, सोते हैं, बातें करते हैं, व्हाट्सएप पर बिजी रहते हैं, फेसबुक पर बिजी रहते हैं। उस दिन जिस दिन मांगना है, मेरी आंखों से मैंने हर साल कई लोगों को देखा है, हैरत होती है क्या इंसान क्या कर रहा है, ये सोने का दिन, आज भी सोएगा यहां भी सोएगा, सारी जिंदगी सोएगा यहां भी सोएगा, लगा हुआ है फोन पर, कुछ देख रहा है, कुछ सुन रहा है, बेकार की चीजों में, बेकार की बातों में, या साथियों के साथ बेकार की बातों में गुफ्तगू होता है,
बेकार की बातों में जो है अपने वक्त को जाया करता है, वो मांगने का दिन है। अल्लाह ने पहुंचा दिया है आपको, शुक्र अदा कीजिए अल्लाह का, मांगिए अल्लाह से, लगे रहिए। भाई मगरिब तक आपके पास सूरज गुरूब होने तक टाइम है, काफी टाइम है अल्हम्दुलिल्लाह, काफी टाइम तक कुछ घंटे मिलेंगे आपको, कुछ दिन तो नहीं मिलेंगे ना, अरफात एक दिन का है, तो क्यों नहीं मांगा जाए। लिहाजा वक्त जाया ना करें जो हज पर जा रहा है, अल्लाह से डरें, क्या पता आइंदा जिंदगी मिले या ना मिले, क्या पता फिर अरफात मिले ना मिले। मांगिए अल्लाह से, क्या मांगना, अपने लिए, अपने बीवी बच्चों के लिए, अपने वालिदैन के लिए, अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए, बीवी बच्चों के लिए, रिश्तेदारों के लिए, पड़ोसियों के लिए, उम्मत मुस्लिमा के लिए खैर मांगिए। सबसे बड़ा खैर जो आप मांग सकते हैं वो जन्नत है। तौफीक मांगिए, अल्लाह तौफीक दे। आप कोशिश कर रहे हैं अपने बच्चों की तरबियत की, आपने स्कूल भी चॉइस कर लिया, स्कूल भी अच्छा है, वहाँ भी कोशिश हो रही है बच्चों को अच्छी तालीम मिले, आप भी कोशिश कर रहे हैं, आपने घर भी सही मोहल्ले में लिया है, पड़ोसी भी सही है, मोहल्ला भी सही है, अल्लाह की तौफीक के बगैर आपके बच्चों की सही तरबियत नहीं हो सकती। अल्लाह से तौफीक मांगिए, आपके बच्चों की हिफाजत नहीं हो सकती अल्लाह की हिफाजत के बगैर। अल्लाह से दुआएं कीजिए कि अल्लाह हमारे बच्चों की हिफाजत करे, हमारी बच्चियों की हिफाजत करे शर से, फिक्रों से, फसाद से, बिगाड़ से, खराबियों से, बद अखलाकी से, बद किरदारी से, हर किस्म की खराबियों से अल्लाह हमारे बच्चों की हिफाजत करे। दुआएं कीजिए, अपने लिए अल्लाह से जन्नत मांगिए, उस दिन मांग लीजिए, अपनी गर्दन को जहन्नम से आजाद करा लीजिए उस दिन, और उस दिन अपने वालिदैन के हक में जिंदा हैं तो दुआ कीजिए, गुजर चुके हैं तो दुआ कीजिए। पूरी उम्मत के हालात आपके सामने हैं, कोरोना आपके पास आप जानते हैं आपके सामने है, या इसके अलावा उम्मत मुस्लिमा के जो हालात हैं, किन हालात से उम्मत गुजर रही है, आप दुआ कीजिए। आप अरफात पे पहुंच चुके हैं, आप अल्लाह से दुआ कीजिए कि उम्मत के हालात बेहतर कर दे अल्लाह ताला, और अकीदा मांगिए, तौहीद मांगिए, इस्लाम पर जीना, इस्लाम पर मरना, कलमा नसीब होना मरते वक्त, ये दुआएं कीजिए, कब्र के अजाब से अल्लाह की पना मांगिए, और अपने बच्चों के लिए रिस्क हलाल और अपने लिए रिस्क हलाल मांगिए, नेकी की तौफीक मांगिए, बुराइयों से बचने की हिम्मत हो अल्लाह से ये भी दुआ कीजिए, और भी जो आप दुनिया और आखिरत में दुनिया और आखिरत की भलाई अल्लाह ताला से मांग सकते हैं मांगिए। वो मांगने का दिन उसको जाया ना करें, अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि उस दिन जो वहाँ मौजूद हैं हम में से वो मांगें, और हज सुन्नत के मुताबिक करें, खिलाफ वर्जी सुन्नत की ना हो, क्योंकि हज अगर सुन्नत के खिलाफ होगा तो फिर अल्लाह ताला उसको पसंद नहीं करता है। लिहाजा हम सुन्नत की मुखालिफतों से अपने हज को बचाएं, ये ना देखें कि लोग क्या कर रहे हैं, ये देखें कि पैर नबी सुन का तरीका क्या है। नबी सल्लम ने अरफात में दुआ की, मैं भी दुआ करूंगा, मेरे नबी सल्लम ने दुआ की, मैं भी दुआ करूंगा, मेरे नबी सल्लम ने जो किया मैं वो करूंगा इंशाल्लाह, ये जज्बा हो हाजी के लिए तो कामयाब है। और उसके अलावा जो ईद की कुर्बानी वगैरह के मसले हमने बता दिया, जो लोग कुर्बानी देना चाहते हैं सुन्नत के मुताबिक कुर्बानी दीजिए, और अगर आप मसले नहीं जानते हैं तो उलमा इकराम से मसले पूछिए, यही हुक्म शरीयत ने हमें दिया है, पहले इल्म से सवाल करना, ताकि वो इल्म जो किताब और सुन्नत का उनके पास है उस इल्म की बेस पर वो हमें जवाब दे, क्योंकि हर जवाब सही नहीं होता है, जो जवाब किताब और सुन्नत की रोशनी में दिया जाए वही सही होता है, और हर नजर आने वाला आलिम नहीं होता है, जिसने इल्म हासिल किया वो आलिम होता है, तालिब इल्म होता है, उलमा है, अवाम अवाम है, अवाम की जिम्मेदारी है कि उलमा से रब्त करें और उलमा से सवालात करें और किताब और सुन्नत की रोशनी में उस पर अमल करें। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला हम सबको इसके अमल तौफीक दे, और जो तीन चार दिन बाकी रह गए हैं इन 10 मुबारक दिनों के, इनमें से हर हर लम्हे को गनीमत समझने की और उसमें ज्यादा से ज्यादा नेकियां करने की अल्लाह हम सबको तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। कफारत मजलिस। सुभानकल्लाहु व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।